पुरानी आयात को मोबाइल की रिंगटोन में लगाना कैसा है। दोस्तों, रिंगटोन का मकसद इस बात की इत्तला देना होता है कि कोई शख्स आपसे बात करना चाहता है, गोया ये दरवाजे पर दस्तक देने के हुक्म में है। इस मकसद को हासिल करने के लिए कुरान पाक या अजान की आवाज़ को इस्तेमाल करना बेमहल है, बल्कि एक दर्जे में इससे इन मुक़द्दस कलिमात की तौहीन का पहलू भी निकलता है। इसीलिए फ़ुक़हा किराम ने इस तरह के मकासद में ज़िक्र के कलिमात को इस्तेमाल करना नाजायज़ करार दिया है। लिहाजा मोबाइल की रिंगटोन में कुरान की सूरतों को फीड करना दुरुस्त नहीं। मोबाइल में सिर्फ सादा घंटी की आवाज़ ही लगानी चाहिए।